नमस्कार दोस्तों आज हम आपको ऐसी चीज के बारे में बताने जा रहे हैं जिसका सेवन अगर आप करते हैं तो आपका स्वास्थ्य एकदम परफेक्ट हो जाएगा। दोस्तों ये चीज है अदरक का पानी। अब अदरक में एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटी बैक्टीरियल गुणों के साथ साथ एंटीऑक्सीडेंट्स और कई सारे पोषक तत्व भी मौजूद होते हैं जो शरीर से सर्दी जुकाम की समस्या से निजात दिलाने के साथ साथ हर तरह की सूजन को भी कम करते हैं। अगर आप रोजाना सुबह सुबह खाली पेट अदरक का पानी पीते हैं तो आप पूरा दिन ऊर्जावान महसूस करेंगे। तो चलिए जान लेते हैं कि अदरक का पानी सेहत के लिए किस तरह से फायदेमंद होता है। दोस्तों अदरक का जो पानी होता है वह पाचन के लिए बेहद ही उपयोगी होता है। इसके लिए आपको करना यह है कि अदरक को आप रात भर पानी में डालकर छोड़ दें और फिर अगले दिन सुबह सुबह आप उस पानी को पी लें। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका पाचन तंत्र स्वस्थ रहता है और अगर किसी को जी मलचाने या फिर अपच की समस्या है तो वह भी कम हो जाती है। इसके अलावा मॉर्निंग सिकनेस की समस्या भी नहीं होती है। और अगर कोई अपना वजन कम करने में इच्छुक है तो अदरक का पानी उसकी काफी मदद कर सकता है, क्योंकि अदरक का पानी पीने से खाने की अधिक क्रेविंग नहीं होती और आपका कुछ भी अस्वस्थ खाने की इच्छा नहीं होती। अदरक का पानी शरीर के एक्स्ट्रा फैट को कम करने में भी सहायता करता है और साथ ही आपके शरीर से ब्लड शुगर को नियंत्रित रखता है। आपको बता दें कि अदरक के पानी में एंटीऑक्सीडेंट्स काफी अधिक मात्रा में होते हैं जो आपके बालों और त्वचा के लिए बेहद ही लाभकारी होता है। अदरक के पानी में आपको पर्याप्त मात्रा में विटामिन ए और विटामिन सी भी मिलता है जो बालों और त्वचा को जरूरी पोषक तत्व प्रदान करते हैं। इसके अलावा जो लोग जिम में अधिक वर्कआउट करते हैं उन्हें कई बार मांसपेशियों में दर्द होने की शिकायत हो जाती है। ऐसे में अगर अदरक वाला पानी पिया जाए तो इस समस्या से छुटकारा दिलाने में काफी सहायता मिलती है। तो दोस्तों अगर आपको यह जानकारी इंफॉर्मेटिव लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य करें। धन्यवाद।